आप लोग जब भी मार्केट में एयर कंडीशनर खरीदने गए होंगे तो दुकानदार ने आपसे पूछा होगा कि एयर कंडीशनर 1 टन का चाहिए या फिर 1.5 टन का। तो आपने सोचा होगा कि 1 टन का एसी, ये टन क्या होता है, क्या एसी सच में इतना भारी होता है। बहुत ही नॉलेज बढ़ाने वाली जानकारी आप लोगों को देंगे, तो वीडियो को लाइक कीजिए और TFC को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखिए, ये जो 1 टन 1.5 टन या फिर 2 टन का एयर कंडीशनर होता है, यह असल में एयर कंडीशनर का वजन नहीं होता बल्कि बर्फ का वजन होता है। जी हाँ, मतलब 1.5 टन का एयर कंडीशनर बिल्कुल उतनी ही ठंडक आपको देगा जितनी ठंडक आपको 1.5 टन बर्फ अपने कमरे में रखने पर मिलेगी। है ना शॉकिंग।